राजस्थान हाई कोर्ट ने एलडीसी परीक्षा में पास विद्यार्थियों के लिए स्पीड और एफिशिएंसी टेस्ट के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके तहत राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी परीक्षा में पास विद्यार्थियों के लिए दिशा निर्देश के साथ ही एग्जाम सेंटर व टाइपिंग का पूरा प्रोसेस बताया गया है। नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए निम्न स्टेप फॉलो करें।